दोस्तों YouTube में ये सर्च कीजिएगा नागालैंड जीनियस इलेक्ट्रॉनिक्स और कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो दोस्तों सब्सक्राइब बटन को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और ठीक उसके बगल में नोटिफिकेशन का बेल है उसको क्लिक कर दीजिएगा। और दोस्तों मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों में शेयर कीजिएगा। और दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है जब भी मेरा वीडियो देख रहे हैं स्टार्टिंग से लेकर एंड तक देखिएगा, जो भी आपको समझ में आएगी। वेलकम फ्रेंड आज आपको हम बताने वाले हैं चीपेस्ट वेल्डिंग मशीन का ट्रांसफार्मर डेटा, जो कि इसकी प्राइमरी रहेगी 220 वोल्ट और सेकेंडरी जो रहेगा इसका 50 वोल्ट में रहेगा और इसको 100 एम्पियर तक वर्क करा सकते हैं। दोस्तों आप देख रहे हैं प्राइमरी के लिए 220 वोल्ट के लिए इसमें ट्रांसफार्मर की जो है वायर जो है 12 नंबर की है, एल्युमिनियम लेंगे और रहेगा इसमें जो टर्न्स रहेगा 127 टर्न्स रहेगा प्राइमरी, ठीक है। अब हम दोस्तों इसमें चलते हैं कोर के ऊपर। कोर है इसका 7 नंबर का रहेगा और 6.5 इंच इसकी स्टेक रहेगी, यानी कि इसकी चौड़ाई जो रहेगी 6.5 इंच का रहेगा, ठीक है। और दोस्तों सेकेंडरी में हम लोग चलते हैं 50 वोल्ट का जो है ये 100 एम्पियर में वर्क कराएगा, जिससे कि आपको इसमें वायर जो लगेगा 5 नंबर का हम लोग वायर लेंगे इसमें एल्युमिनियम का। और दोस्तों अगर 5 नंबर आपके पास नहीं है वायर तो आप इसमें 8 नंबर 2 तार एक साथ में लिपेट के भी इसको बना सकते हैं। अगर 8 नंबर का भी नहीं है आपके पास तो इसमें 11 नंबर का 4 वायर, यानी कि 11 नंबर 4 तार लेके आप इसको बना सकते हैं। दोस्तों ये बहुत चीपेस्ट ट्रांसफार्मर डेटा है। आप इससे 7 नंबर के कोर में भी बना के आप घर पे भी यूज कर सकते हैं और छोटी मोटी काम कर सकते हैं इससे। सपोज मान लीजिए आपको घर पे कहीं वेल्डिंग करना है तो इसके लिए आप इसको यूज कर सकते हैं। दोस्तों आप देख रहे हैं ये रोड का दिया हुआ 2.5 mm का लेंगे तो उसमें आपका 90 एम्पियर लगेगा, ठीक है। और आप 3.15 का लेंगे तो उसमें आपका 90 से 130 एम्पियर तक आप रहेगा, तब जाकर उसको मेल्ट कर सकते हैं। और अगर 3.15 से ये रहेगा तो आप 90 से 130 और 4 का रहेगा तो आप इसमें 130 से 170 एम्पियर तक इसको यूज़ करके इसको मेल्ट कर सकते हैं। और अगर 5 नंबर का ये रहेगा तो इसमें आप 180 एम्पियर से लेकर 220 एम्पियर तक आप जब इसमें आउटपुट निकालेंगे तब जाके ये आप रोड को मेल्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था इसके डिटेल्स। तो दोस्तों मेरा वीडियो कैसा लगा ये इसके बारे में बताइएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों में शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना ना भूलिए दोस्तों। जय हिंद जय भारत।